अस्सलाम वालेकुम जी संगियो दोस्तों तुसाने क्या हाल है। ठीक है, उम्मीद ही जनाब सारे ठीक ठाक हो सो बल हो सो। जनाब अस अज फिर एक दंगली ने नज़दीक तरीन ही एक और बड़ा खूबसूरत जहा मकाम आ पीर कसावा। अज अस उत्थे मौजूद हाँ। तो अज मैं जुड़िया जी तुसा की जरा सैर शैर कराइए इस इलाके नी भी। अस अज जाई रहे हैं जनाब बुजुर्गां दी दरबार ही बैठक हजरत सही हयातुल मीर जिंदा पीर। ये जनाब दरबार जड़ी है ये है उप्पर ही दो सफ़र आ। कोशिश करसा कि हौले हौले पैदल पैदल जाइए क्योंकि इत्थै अग्गै सिंगल मोटरसाइकिल का रस्ता आ। मोटरसाइकिल साढ़े को थे ड्राइवर साहब नाल ही है लेकिन रस्ता बड़ा औखा आ। तो हूँ जनाब अस अपनी अज्जै दी जर्नी स्टार्ट करने। तो तुसें कि दस्सां जनाब बहुत ही खूबसूरत मकाम बहुत अच्छा। और इस इलाके की खूबसूरती की क्या ही बात है। इतना जनाब बड़े बड़े उच्चे चीड़ां ने दरख्त। इंशाअल्लाह चलो वीडियो स्टार्ट करने तो नालों नाल तुसें दसने। जी संगियो दोस्तों इत्थे तक अस पहुँची गए मोटरसाइकिल पर। अग्गै ना सफ़र जड़ा मोटरसाइकिल ना नहीं बड़ी खड़ी चढ़ाई है। हूँ इत्थों अग्गै पैदल जाना पे सी। तो जनाब जनाब बुल खड बड़ा खूबसूरत एरिया। इतना मैं कम से कम 10 साल पहले आया हूँ। एक दफ़ा खाना बात से तो रास्ता बहुत ही ना पूछो चढ़ाई है और पत्थर। कोशिश रहे भी इंशाअल्लाह अल्लाह तक पहुँच गए नाल नाल इलाके ना भी। अद्धी जी चढ़ाई चढ़ी आए हैं जी आस्ते आस्ते। इतना जनाब बड़ा बेहतरीन है रस्ते भी लगो गुजरा नहीं जा बनाई ने ये चढ़ाई ने मेडी अच्छे तरीके पानी भी आने उस चलते हैं जी नेक्स्ट।
अस्सलाम वालेकुम भाई जी, क्या हाल है? ठीक हो? कुत्थों बनाई तांदियां लकड़ियां उप्परों? बड़ी मत जी तुसां सारे को पैदल नहीं चढ़न होना उप्पर। भाई जी असां क्या वह भी भाई होर लब्भी गए। भाई जी क्या नाम तुसां ना जी? मज़र भाई होर थारा लब्भे जी। तो भाई होर जनाब गड्ढा चाया था लकड़ियां ना इस चढ़ाई पर। भाई जी असां किस इलाके ना थोड़ा जिहा दस्सो, जेह्ड़ा एह् प्हाड़ एरिया आ एह् केह्ड़ा आ? हाँ जेह्ड़ा बूंदी सना पे सामने जंदरा। खड केह्ड़े पास्से है? खड इसमें ऊपर है। अच्छा तो इस पासे केह्ड़ा एरिया आ? ये ठुठर आ। ठीक हो गया। अच्छा फिर इसने सू पीछे आ, इसने सू अगला केह्ड़ा एरिया आ? सगेतर मतलब बना लैंड पर ही इस राह इ'यै जाना कि उन्होंने राह बखरा कोई? अच्छा वो बनाला आह्ली रोड ये सामने जी सारी रोड दिखनी भी जी बड़ी है सीधी जानी भी बनाला। ठीक हो गया जी। जेह्ड़े उप्पर बजुर्गों की दरबार ही बैठक ही इन्होंने क्या नाम था? जिंदा पीर। ये कुत्थों आए से? वैसे तो कुछ बलोचदारों इन्ना जरूरत की थी इन्होंने इतना बैठक ही ये गल। अच्छा वैसे बुजुर्गों बहुत दूर उच्ची जहाज डेरे लाए थे हैं। वैसे भाई जी क्या आखने हो तुम तो रोज़ टूरी कशने हो कटने ने? असां तो बस होगी 10 साल बाद आया इतने लेकिन बस होगी। बड़ी मेहरबानी भाई जी। मदर साहब जी रस्ते ही मिले बड़े चंगे बंदे थे। फिर इंशाल्लाह गप होसी। आखिरकार जी थोड़ा थोड़ा करने हो सफ़र साड़ा कंप्लीट होना पाया इलाके का तो दरबार में नज़दीक पहुँची आया। लम्बी चढ़ाई है 3-4 जगह बैठे हो साह गिंदा फिर टूरी पे इसलिए हम यहाँ बस आए पहुँची आए बैठक को बाकी खड्डा कोई नहीं फिर जनाब दरबार दियां पौड़ियाँ स्टार्ट रोड भी लाया हमें। रात को रहना मना है जी दरबार 6 बजे 6 बजे बंद कर दिए जाएंगे। दरबार पर गुस्ल करना मना है। ये पार्किंग देंगे किसी में नशा करना मना है। रोड ना पौड़ी कितनी फाइनली जी असां दरबार पर पहुँची आए बैठक पर। तो कोई जनाब बहुत ही खूबसूरत बहुत प्यारा मंजर ये थल्लै सालग्रां इत्थै बिल्कुल पीक ना एरिया जेह्ड़ा लास्ट टाइम तुसेंगी दस्सेआ था ये उसने सुनी ज़्यादा है ऊंचाई पर तको बदल पहाड़ियाँ की किस छूने पे बहुत ही खूबसूरत तो प्यारा एरिया ये बुन खड है जनाब माशाल्लाह और भी काफ़ी आवाम आई भी है जनाब। भाई साहब बड़े दूरों आए भाई जी केह्ड़ी जासू आए हो? टकाल सू आए नाल चाहिए पाई हो रोटियां पकाया ने कुकर क्या नाम तुसा ना? तलन मामू तुसा भाई जी क्या नाम? फैजान अहमद पेर आली सुन तुसा भाई जी? फैसल सोट ये क्या भाई और बैठे भाई जी तुसा क्या नाम? वाह जी वाह शफीक साहब
तुसां इत्थै कुक्कड़ खाने तायो पकाया ने आपूं इत्थै तो कोई लोगों की ये भी सहूलत है तुम कुक्कड़ आनो पकाओ तो खाओ वाह जी वाह। इतनी उच्ची नक्की बई है ज़बरदस्त जी। वैसे क्या आखने की इलाका आ हैं बहुत सोहना इलाका नहीं अपने लोगों की चाहिए था इतना इत्थै अछना चाहिए असां तो इयै आखने कि दंदगली ने इर्द गिर्द बड़ियां सोहनियां जगह हियां लोग इत्थै तक्कन अच्छन तक्को जी भाई होरें बकायदा बंदोबस्त कीता वा हर चीज़ा ना खीरे टमाटर मूलियां कुक्कड़ सब कुछ तुसां लोग भी इत्थै अच्छो रिन्नो पकाओ तो आपूं खाओ। तो कोई जनाब संगी दोस्त आए भी इन्ना अपने वास्ते इत्थै चिकन वगैरह ना बंदोबस्त किया पकाया ने हूँ इंजॉय करने पे बड़ी सोहनी तो बड़ी उच्ची जगह पर बेही दा सारा इलाका इत्थों बिल्कुल थल्लै ये तको बड़ी आबादी है इस साइड पर बहुत अच्छी बड़ा सोहना व्यू। अस जनाब संगियां दोस्तों की आखने अच्छो सारा वहाँ मज़ा आया चढ़ाई ज़्यादा तो नहीं सी हाँ गुजारा होई गया है जनाब दो बशिंदे होर साढ़े बैठे हुए मिस्टर जानी एंड मिस्टर एडी जानी तू तो आया मोटरसाइकिल पर मैं ताए को पूछी ना सकना कि पैदल सफ़र किया जा सकता मुश्किल सफ़र है मोटरसाइकिल पर भी यानी मतलब लोगों को पता लगना चाहिए ना कि जानी मोटरसाइकिल पर आया था पैदल नहीं आया इसने वो क्या पूछो वैसे जगह की है जानी बहुत खूबसूरत वैसे मज़ा नहीं इसमें हाँ कुक्कड़ आना नाल है रोटियां आना इत्थै पकान ना जी नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट असां भी इत्थै मुर्गा आनी पकासां रंगा नाल हिस्सा बिल्कुल जी। बड़े जनाब मटके शटके पानिया ने दिए संगियो दोस्तों बहुत ही खूबसूरत तो प्यारा एरिया इस साइड पर तुसें व्यू दसने लेकिन सूरज लैने आह्ले पासे जाना पिया इस वजह से शायद के वीडियो क्लियर ना होवे लेकिन फिर भी कोशिश करने ये थल्लै जनाब जी बनाल वाली रोड ही ये वही है आबादी है अस जनाब गालबन इत्थै कोई मोटरसाइकिल खलाए ने इत्थूं अग्गै ये प्हाड़ी सफ़र सारा अस पैदल कच्ची ताया ये फिर अग्गै पौड़ियां अंदर बाहरनियां जी संगियो दोस्तों उम्मीद करने कि अज की वीडियो तुसें पसंद आई होसी यकीनन पसंद आई होसी बहुत खूबसूरत एरिया तो रिक्वेस्ट ही संगिया दोस्तों का जो फिरने तुरने ने सड़की है वो इतना अच्छो जनाब इंजॉय करो इस इलाके की खूबसूरती की बहुत सोहना कुदरती नज़ारा तो जिंदगी रही इंशाल्लाह नैक्सट कुछ जगह पर कुछ और मुकाम पर कुछ और खूबसूरत जगह पर मुलाकात होसी ये भी एरिया दंदगली नाल ही आ दंदगली सू थोड़ा जा पहाड़ी सिलसिले नाल अटैच होना तो कोशिश करसा इसमें होर चंगियां चंगियां जगह भी दसा कि साढ़े इलाके दी खूबसूरत जोड़े मकाम है जोड़े पहले तुसेंगी दसे ये भी उन्होंने एक मकाम आ लोग अच्छन तक्कन इंजॉय करन असा ना वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये आ कि लोग इस इलाके की खूबसूरती की तक्कन इंजॉय करन और इतना अच्छन विजिट करन सारा इलाका भी मरी सु घट को नहीं बहुत ही खूबसूरत एरिया बेहतरीन तुम इतना अच्छो और यकीनन इंजॉय कर सो संगियो दोस्तों अल्लाह सुनने वाला ज़िंदगी रही फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी।